ये मशीन थोड़ी अजीब है। इसके अगले हिस्से में एक पंखे जैसी चीज लगी होती है जिसे पानी में डाला जाता है। ये सीधे पानी को उड़ा देता है। आप सोचते होंगे कि ये सिर्फ पानी उड़ाना इतना आसान है, लेकिन असल में ये बर्फ हटाने वाली गाड़ी के लिए निकासी प्रदान करता है, जो कि सामान्य बर्फ हटाने वाली गाड़ी की तुलना में 2 मीटर मोटी बर्फ का सामना कर सकता है। आजकल के स्नोप्लाउ ट्रक के सामने एक सरल डिजाइन वाला एक घूमने वाला उपकरण होता है जो सड़क पर पतली परत की बर्फ को साफ करता है। अगर एक बर्फ की दीवार से सामना हो तो इस समय पर आपको एक रोटेटिंग वाटर स्टोरेज टैंक की आवश्यकता होती है। आगे के फैन का डिजाइन घूमते हुए ब्लेडों के माध्यम से जमी हुई बर्फ को तोड़ने और उसे घूर्णन में ले जाने में सक्षम है, और पंखे के पीछे एक शक्तिशाली इंजन होता है। डिवाइस की एक तरफ एक हवा निकासी है जिसमें चकराई हुई बर्फ हवा निकासी के माध्यम से निकाली जाएगी। उड़ते हुए पानी की ऊंचाई देखकर ये कम से कम 3 मीटर से अधिक का अनुमान है। दरअसल इस प्रकार के फैन से बर्फ हटाने का डिजाइन केवल प्रमोशनल मशीनों पर ही नहीं लगाया जाता है। इसे ट्रेन के आगे लगाने पर यह